वेलकम टू RS हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर ज्ञानेंद्र गुप्ता, वरिष्ठ श्वास दमा टीबी एवं गहन रोग विशेषज्ञ, रिद्धि सिद्धि क्लिनिक राजेंद्र नगर बरेली से सभी का स्वागत करता हूं। तो आज का टॉपिक है पुरानी खांसी। पुरानी खांसी का कारण बच्चों व बड़ों में अलग अलग हो सकता है, जो प्रायः धूल धुएं से संबंधित होती हैं या एलर्जी एवं मौसम में आए बदलाव से भी पुरानी खांसी हो सकती है। बड़ों में अधिकतर पुरानी खांसी का कारण गले या फेफड़े की बीमारियों से संबंधित होता है। कुछ लोग जिनको एसिडिटी ज़्यादा होती है एवं दिल की पुरानी बीमारियों में भी पुरानी खांसी हो सकती है, जिसके बचाव के लिए भीड़ भाड़ से बचें एवं मास्क का प्रयोग करें। अपने गला, नाक एवं हाथों की सफाई रखें। श्वास संबंधित एक्सरसाइज जैसे योगा प्राणायाम करें एवं अपनी पुरानी दवाइयाँ रेगुलर खाएं। ना ठीक होने पे अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। धन्यवाद।